नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का क्रिकेट माजा यूट्यूब चैनल में। मुझे उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे इस मैच को लेकर जो कि होने जा रहा है इस क्रिकेट स्टेडियम में। हम इस मैच के हेड टू हेड से लेकर सब कुछ कवर करेंगे और आपको देंगे एक बेहतर प्लेटफॉर्म जो आपके मैच प्रेडिक्शन में काफी मदद करेगा। अगर आपको यह अच्छा लगे तो हमारे साथ जुड़े रहने के लिए लाइक करें और सब्सक्राइब करें।